करने वाला हूँ इस पैकेट को। कैप है इसमें, बेसबॉल कैप। सो लेट्स स्टार्ट अनबॉक्सिंग। जॉकी से मंगवाया है, जॉकी के वेबसाइट से ही ऑर्डर किया था और लगभग 2 से 3 दिनों में डिलीवर हो गया। तो ये कैप है। ये कुछ ऐसा दिखता है, डार्क ओलिव कलर है इसका। तो ये बिल्कुल पॉलिस्टर का है, ये कॉटन नहीं है, पॉलिस्टर है। जैसे कोई दौड़ता पड़ता है या ट्रेनिंग करता है, क्रिकेट खेलता है, तो पसीने से नहीं भीगेगा। सो एक छोटा सा वीडियो था। हाँ, मैं इसका MRP बता दूँ तो जो इसका MRP है आप देख सकते हो, वो 799 है।